साहब कैसे हैं। ये बेंटली पेंटागॉन है, तो इसके हमने एजेक्टर खोले हैं। तो ये गाड़ी मिस फायर कर रही थी। तो इसके ना टोटल जो होते हैं ना 24 होते हैं, 24 एजेक्टर। 12 ऊपर लगे होते हैं और 12 ये देखें ये नीचे लगे हुए हैं। तो हमने ये वार्निंग जो आ रही थी ना ऊपर वालों की आ रही थी, तो हमने ये 12 खोले हैं। एक में छोटी पिन होती है और एक में बड़ी पिन होती है, ठीक है ना। बड़े छोटे होते हैं इसमें। तो ये 12 सिलेंडर है।